I'll say this on record. This is being recorded. I will say this on record. I love what Avi Arya does. I love what Saurav Jain does. I love what Digital Deepak does. I love what Siddharth Rajshekar does. All right. All these guys are right now selling their own courses through webinars. I love them. How are you, sir? I'm very happy. I'm as always happy when I see my students or my challengers happy. How are you doing? Awesome, awesome. I'm honestly, I'm busy as fuck. So I couldn't actually, we had scheduled a call at 2. Ranveer told me, but then Ranveer just rescheduled because I just messaged him that I would be free at 3 p.m. Yeah, I just seen that message. मैंने कहा चलो कोई बात नहीं. आई गॉट अ चांस टू कनेक्ट विद यू नो आई नो यू सिंस लास्ट 1.3 ईयर आई थिंक सो. आई एम जस्ट कंज्यूमिंग योर कंटेंट ओवर सोशल मीडिया इवन इन इंस्टाग्राम स्पेशली. सो हाउ इज इट गोइंग? सो इट्स गुड. आई हैव रिसेंटली मोनेटाइज्ड माय इंस्टाग्राम एज वेल. आई हैव सम क्लाइंट्स एंड आपकी और मेरी थोड़ी स्टोरी सेम सी है एजुकेशन वाइज, बट उस बारे में मैं अभी बात नहीं करूंगा ज्यादा. आई हैव सो मेनी क्वेश्चंस नोटेड डाउन. गो अहेड. सो बेसिकली सर, एट प्रेजेंट व्हाट आई एम डूइंग, आई एम वेरी मच इंटरेस्टेड इन हेल्थ एंड फिटनेस. दैट आई हैव ऑलरेडी मोनेटाइज्ड. आई हैव सम क्लाइंट्स एज वेल, राइट? बट द मेन सोर्स ऑफ माय अर्निंग इज, I've seen one of your videos where you have, I guess you were at Guruman's event somewhere. No, I have just found that video. I have posted that. I was not there basically. Okay. So yeah. You're a fan of Guruman? Yeah, I love Guruman. I have learned so many things from Guruman, sir. So whatever I know about fitness, I have learned from Guruman only. Guruman, jinne jab pehli bar unka, I don't know if you know, how old are you? I am 26. 26, then you must be knowing there is not a gap, like 5 saal ka hi gap hai hum dono ke beech mein. So aapko shayad maloom hoga Heat 60 karke unka sabse pehla DVD program aaya tha, agar aapko maloom ho to. Heat 60? Nahi, iske bare mein to nahi suna. Ha, sabse pehla, okay. before he started his YouTube channel, he launched a shayad main baat kar raha hu 2000 बहुत टाइम पहले, लाइक ये शायद मैं भी बहुत छोटा था, मैं तो हीट 60 करके उन्होंने डीवीडी प्रोग्राम निकाला था टी सीरीज के साथ कोलैबोरेट करके सालों पहले. ऑलराइट. और वो 350 रुपए की डीवीडी थी जो यहाँ पर रिलायंस मॉल्स या से बड़े-बड़े शॉपिंग मॉल्स में मिलती थी. बट दैट वाज हिज बिगेस्ट फेलियर. गुरुमान जी का सबसे बड़ा फेलियर था वो, फर्स्ट एवर प्रोजेक्ट और फेलियर. क्योंकि 350 रुपए की डीवीडी है तो इंडिया में तो मालूम ही है तुमको कि अगर तुमने डीवीडी ली तो 10 फ्रेंड को वो डीवीडी मिल जाती है तो कॉपीराइट का इशू आने लगा. करेक्ट. वो ये पायरेसी के इशू के वजह से वो डीवीडी प्रोग्राम नहीं चला और उसकी वजह से फिर इन्होंने टी सीरीज के साथ टाई अप करके फिर यूट्यूब चैनल में ही फ्री सब कुछ देना शुरू कर दिया. सो अभी आपको पता है रिसेंटली, सॉरी आई एम इंटरप्टिंग यू, नो रिसेंटली गुरुमान सर इज सपोर्टिंग टू ऑल दोस जिम ट्रेनर्स. Gary Vian when it comes to marketing and all. So I am like a Guru Manian, you can say, in fitness. So okay. Because I treat him like a Gary V of fitness. He has done so many things absolutely for free for Indian community, and it's a great thing which he has done for Indians. Yeah, please go ahead. My first question is ek silly sa question hai. Main iOS user hoon, but ek maine aapki personal story dekhi thi where you have added music. iOS ke andar India mein story pe music aise hum add nahi kar sakte. I have seen so many videos on YouTube. They have told that like you need to download some VPN applications. I have done that. Nahi hota hai.
स्टोरीज यानी इंस्टाग्राम स्टोरीज की बात कर रहे हो ना? यस हाँ, तो इंस्टाग्राम स्टोरी में, इंस्टाग्राम स्टोरी के अंदर ही होता है ना वो, मैं दिखाता हूँ। अब पता नहीं आपकी इंस्टाग्राम में नहीं, मैं बताता हूँ ना, ये देखो ये मैंने आपके में तो मैंने देखा हाँ, पर वो कहाँ होता है वो मैं बता रहा हूँ आपको। नहीं सर, वो तो मुझे पता है कहाँ पे होता है ना, तो मैंने कुछ डाला नहीं है। अच्छा, स्टिकर में होता है या म्यूजिक का अलग? हाँ, वो म्यूजिक का अलग से, वहाँ स्टिकर होता है, वही मैं बता रहा था। आपने बोला कि आपको मालूम है, तो फिर मैंने नहीं बताया, वापस दिखाता हूँ आपको, देख लो एक बार। जैसे यहाँ स्टिकर में जाते हैं ना, स्टिकर में ही ऐसा म्यूजिक करके ये ऑप्शन दिखता है, आप गूगल करोगे तो भी मिल जाएगा ये म्यूजिक करके, है ना? ये मेरे में नहीं आ रहा तभी मैं हाँ वही, तो आपका अपडेट नहीं हुआ होगा या कुछ, पता नहीं, गूगल कर लो, बाकी ऐसा कुछ डालने का नहीं होता है। सो द आंसर टू योर क्वेश्चन इज यू डोंट हैव टू ऐड एनीथिंग, इट्स लाइक इंस्टाग्राम्स इनबिल्ट फीचर। ओके, तो मैं अभी बेसिकली क्या करता हूँ, आई एम प्रेजेंटली वर्किंग विद एन एप्लीकेशन, एप्लीकेशन नेम इज मॉल 91, इट्स अ काइंड ऑफ ई कॉमर्स बेस्ड प्लेटफॉर्म। मतलब इस पोर्टल के अंदर लाइक वी डू हैव 1 लाख प्लस प्रोडक्ट्स, तो हम बेसिकली लोगों को एप्लीकेशन को रेफर करते हैं, राइट? सो पीपल यूज दैट एप्लीकेशन, अकॉर्डिंग टू द यूसेज ऑफ दैट एप्लीकेशन वी गेट द मनी। तो मेरा जो अभी मेन अर्निंग का सोर्स है वो यही है, फिटनेस को मैंने रिसेंटली मोनिटाइज किया है, आई हैव 6 to 7 क्लाइंट्स, राइट? तो ये मैं काम करता हूँ बेसिकली। इससे पहले मैं नोएडा में था, आई वॉज वर्किंग विद HCL, उससे पहले कॉल सेंटर में भी काम किया मैंने। तो उसके बाद मतलब जॉब करते करते आई वॉज द पार्ट ऑफ अ डायरेक्ट सेलिंग कंपनी, चंडीगढ़ बेस्ड कंपनी थी, पैसा ग्रुप उसका नाम था, वहां पे मैंने काम किया और 14 महीने में मैंने 14 लाख रुपए कमाए वहां से, घर में बैठे हुए, घर से काम करे। हम डिजिटली करते थे, वहीं से मेरा इंटरेस्ट आया डिजिटल मार्केटिंग में बेसिकली। लाइक आर मेंटर इज सेइंग, जो कंपनी के ऑनर थे, गो ऑन फेसबुक, प्रमोट एज मच एज पॉसिबल, अगर आप हर घंटे प्रमोट कर सकते हो तो वहां पे प्रमोट करो। तो वहां से थोड़ा सा और आइडिया आया, फिर जब से आपको देखा तो फिर और ज्यादा मैं एक्टिव होने लगा सोशल मीडिया के ऊपर। एंड आई एम यूट्यूबर एज वेल, आई हैव 10,000 फॉलोअर बेस, वेयर आई एम मेकिंग वीडियोस रिलेटेड टू ऑनलाइन अर्निंग एंड डायरेक्ट सेलिंग से रिलेटेड। ठीक है, तो यूट्यूब भी मेरा मोनेटाइज है, तो ये मेरा काम है जो मैं अभी करता हूँ। ओके, सो मेरा क्वेश्चन है आपसे, आई हैव नोटेड डाउन सो मेनी थिंग्स, तो मैं वन बाय वन आपसे पूछ रहा हूँ। आई हैव 2 यूट्यूब चैनल सेपरेटली। अब जो मेरा मेन यूट्यूब चैनल है वहां पे एज यू आर सेइंग दैट, आप जो भी कंटेंट डाल रहे हैं वो लॉन्गर पीरियड के लिए, अगर आप इस तरीके का कंटेंट डाल रहे हैं तो वो ज्यादा उसकी विजिबिलिटी रहेगी। बट मेरा जो मेन चैनल है जिसमें आई हैव 10,000 फॉलोअर बेस, वेयर आई एम मेकिंग वीडियोस रिलेटेड टू अ फ्रॉड, रिसेंटली 2 years बैक अ फ्रॉड हैड हैपेंड फ्रॉम हिसार हरियाणा, फ्यूचर मेकर के नाम से, शायद आपने सुना हो, 3,000 crore का एक फ्रॉड हुआ था। तो मैं उससे रिलेटेड अभी बेसिकली वहां पे वीडियोस बनाता हूँ। अब उसमें ज्यादा विजिबिलिटी नहीं होती, अगर 10 दिन के बाद मैं वहां पे जाके देखूंगा तो वीडियोस डाउन रहती है, ठीक है? और फिटनेस का मैंने अलग से चैनल बनाया है। सो माई क्वेश्चन इज कि अलग से ही बनाना ठीक है या उसी चैनल के ऊपर बनाऊं, क्योंकि वहां पे मेरे पास ऑडियंस है। नए वाले चैनल में आई ओनली हैव नियर टू 200 फॉलोअर बेस। पर ऑडियंस देखो, आप एक फिटनेस की बात कर रहे हो, एक है जो ऐसे ही करंट अफेयर हो गया, मतलब यू आर जस्ट शेयरिंग न्यूज़। सो अगर मैं दोनों ही चीजों को क्लब कर दूंगा तो ऑब्वियसली ऑडियंस होने के बावजूद भी वो इंटरेस्ट नहीं आएगा। ये ऐसी बात हो गई कि लेट्स सपोज इफ आई हैव लाइक, लेट्स अज्यूम दैट आई हैव अ गुड अमाउंट ऑफ ऑडियंस ऑन इंस्टाग्राम नाउ हु इज लॉयल, बट इफ आई start posting something related to let's say if I started posting something related to fashion, so I'm not sure whether people will follow me or not, because people right now follow me not because of fashion or something, or not because I look good, or not because I am 5'6", not because I am good at this or that, because I share marketing things, I share mindset and all. So wo ek genre ban gaya over a period of time. ठीक है, तो ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम जब कुछ बन जाता है, व्हेन यू हैव एन ऑडियंस, यू कैन नॉट क्लब समथिंग व्हिच इज टोटली इररिलेवेंट। लाइक दोनों ही नीश और दोनों ही सेगमेंट जो आप बात कर रहे हो वो टोटली लाइक देयर इज नो कनेक्शन। ऑलराइट, एक है कुछ फ्रॉड की आप बात कर रहे हो, स्टोरी की बात कर रहे हो, न्यूज की बात कर रहे हो, एंड सेकेंड इज कंप्लीटली फिटनेस। सो इफ आई एम, लेट्स सपोज इफ आई एम फॉलोइंग गुरुमान, ठीक है,
अब गुरुमान जी को मैं फॉलो कर रहा हूँ एंड गुरुमान इफ टुमारो स्टार्ट्स टॉकिंग अबाउट टी सीरीज की स्टोरी कैसे, टी सीरीज के ये भूषण कुमार कैसे बने, ये वो, मेरे को कुछ इंटरेस्ट नहीं है. Why? Because I follow Guruman for world fitness. ठीक है, तो कल सुबह उठ के भले ही मैं उनको इतने सालों से गुरुमान जी को फॉलो कर रहा हूँ, आई विल हैव लीस्ट इंटरेस्ट इन फॉलोइंग गुरुमान. राइट, सो दैट्स व्हाट यू हैव टू अंडरस्टैंड व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट दिस एंड दिस व्हिच इज कंप्लीटली इररिलेवेंट टू ईच अदर. यू कैन नॉट क्लब दोज टू थिंग्स. सो हैव टू सेपरेट चैनल्स फर्स्ट ऑफ ऑल एंड सेकेंड यार ऑडियंस मतलब डोंट ट्राई टू जज योर विजिबिलिटी बेस्ड ऑन द ऑडियंस व्हिच यू आर हैविंग. एज आई मेंशन ऑलवेज राइट that don't give a fuck about the number of followers. Even if you have 200, if they are loyal to you, then वो 200 का ही engagement आपका बढ़ता बढ़ता कब जाके 2 लाख बन जाएगा मालूम नहीं पड़ेगा 2 साल के अंदर. Alright? Correct. Because those 200, let's assume that for the next 6 months, you only have 200 or 200 से बढ़कर 300 ही होता है. Alright? You only gain 100 subscribers, let's suppose on YouTube, in 6 months. What will happen is, वो जो 200 जो थे ना जिसमें से 300 हुए, अब 300 जो है ना वो इतना आपको अटैच हो जाएंगे ना बिकॉज यू विल बी शेयरिंग वैल्यू एज इफ यू आर शेयरिंग इट टू 3 लाख. राइट, ये जब हम स्कूल में पढ़ते थे ना तो हमारे कुछ टीचर्स बताते थे, मालूम है कुछ कुछ जो जेन्यून टीचर्स होते हैं ना वो हमेशा ये बोलते रहते थे कि हमारे क्लास में अगर 50 बच्चे होंगे या आपको अगर बंक मार रहा और एक बच्चा बैठा होगा ना फिर भी मैं तो पढ़ाने ही वाला हूँ. यू नो एग्जैक्टली there used to be teachers like this. So I always relate myself when I'm talking in digital form as that teacher. That I don't care whether 200,000 followers are there or 200 people are there. I don't care. What I care is bringing value to people who is at least watching me. And I always have that in mind that out of the 200, at least 2 people ki zindagi change honi chahiye boss. Theek hai? आज देखो आपने जब बोला शुरुआत में जब कॉल्स शुरू हुआ तुमने आपने बोला कि 1.3 इयर्स से आप मेरे को फॉलो कर रहे हो. ठीक है, नाउ आई हैव नो क्लू अबाउट दैट. राइट, आई हैव नो क्लू एंड आफ्टर 1.3 इयर्स व्हेन आई एम लॉन्चिंग अ पेड प्रोग्राम यू आर पेइंग मनी ऑन दैट विदाउट मी आस्किंग यू. दैट इज व्हाट यू हैव टू अंडरस्टैंड. राइट, इट्स ऑलवेज अबाउट द कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू. इफ यू आर बिल्डिंग अ बिजनेस ऑलवेज थिंक ऑफ लाइफ टाइम वैल्यू, LTV. Don't think of short-term metrics on social media, जो कि subscribers या likes या comments में होते हैं. ठीक है, you are right now having 6 to 7 clients. Try to like pamper them with value so much that those 6 to 7 clients will become 20 clients in next 6 months. All right, and those 20 then will upgrade to your some kind of program. I don't know, whatever you launch. And now, subconsciously, you won't think कि तुम्हारे 200 follower है या 300 follower है या 3 लाख follower है. You are correct. Because at the end of the day, you are helping people grow. That's it. Correct. All right. Yes, my next question is, I want to make my podcast in Hindi. तो क्या चलेगा, मुझे हिंदी में ही बनाना चाहिए? मैं हेल्थ एंड फिटनेस का जो कंटेंट है, जैसे मैं वीडियो बनाता हूँ इंस्टाग्राम के ऊपर, मैं उसमें से ऑडियो एक्सट्रैक्ट करके उसको मैं चाहता हूँ कि मैं पॉडकास्ट पे डाल दूँ, और उसमें से मोस्ट ऑफ द जो मैं लैंग्वेज यूज करूंगा वो हिंदी में होगा. चलेगा, कैन आई डू दैट? इट्स ओके. सी, अनलेस यू डोंट टेस्ट, हाउ वुड यू नो? आई रिसेंटली स्टार्टेड बिकॉज़ यू आर इनटू चैलेंज. ठीक है, आप कौन से डे तक पहुंचे हो अभी चैलेंज के अंदर? मैं डे 6 करूंगा, डे 6 चल रहा है, डे 5 तक कंप्लीट कर चुका हूं. ओके, सो यू ऑलरेडी नाउ नो दैट आई आल्सो टुक अ चैलेंज इनसाइड द चैलेंज ऑफ स्टार्टिंग अ गुजराती पॉडकास्ट, यू नो, गुजराती. या दैट्स इट. एंड जस्ट इमेजिन राइट नाउ इफ यू आर फॉलोइंग मी ऑन इंस्टाग्राम, माय गुजराती पॉडकास्ट इज ऑलरेडी ऑन द रूफ्स, इट्स गोइंग वेल, इट हैज क्रॉस 1000 डाउनलोड्स राइट नाउ ऑर्गेनिकली. सो इट्स सेम लाइक YouTube और अदर प्लेटफॉर्म, जैसे लोग हमको ऑटोमेटिकली वहां से विजिबिलिटी मिलने लगती है, पॉडकास्ट में भी सेम ऐसा ही होता है ना? जैसे हम कोई अपना पॉडकास्ट वहां पे डालते हैं, अब लोग हमको नहीं जानते, मैं नया हूं, मैंने कोई फर्स्ट अपना पॉडकास्ट डाला, मैं उसको प्रमोट नहीं कर रहा हूं, तब भी विजिबिलिटी आएगी ना वहां पे लोगों की? नहीं, जरूरी नहीं है. विजिबिलिटी कैसे आएगी? अगर मैं पॉडकास्ट के अंदर जाता हूं, लेट्स सपोज मैं ये गया पॉडकास्ट के अंदर, ठीक है, पॉडकास्ट के अंदर गया मैं,
ठीक है, और अभी ऊपर सर्च बॉक्स है तो मैं कुछ भी सर्च करूंगा। आज मेरा मूड है, लेट्स सपोज मेरे को फिटनेस का मूड है, ठीक है, तो मैं सर्च करता हूँ फिटनेस और मेरे को ड्रॉप डाउन में आया फिटनेस मोटिवेशन, तो मैं फिटनेस मोटिवेशन क्लिक करता हूँ। ठीक है, अब जरूरी नहीं है कि अगर आपका पॉडकास्ट है तो वो यहाँ पर आएगा, जरूरी नहीं है। प्लस इट ऑल्सो डिपेंड्स ऑन द यूजर हु इज यूजिंग दिस प्लेटफॉर्म। सो लेट्स सपोज इफ आई जस्ट स्क्रॉल लाइक दिस तो खत्म ही बात हो गई। लेकिन अगर मैं कोई ऐसा बंदा हूं जो थोड़ा सा आराम से टाइम लेके बैठा हूं, तो आई माइट जस्ट क्लिक ऑन द सी ऑल बटन ऑन द टॉप। ठीक है, यहां पर सी ऑल का बटन है, तो मैं अगर सी ऑल क्लिक करता हूं, इफ आई क्लिक ऑन सी ऑल देन आई माइट सी ऑल द पॉडकास्ट राइट नाउ एंड एप्पल आई गेस इट शोज ओनली 20-30 पॉडकास्ट राइट ओवर हियर, देन इट वोंट रिफ्रेश। सो इट इज नॉट नेसेसरी दैट यू विल बी विजिबल स्ट्रेट अवे। ओके, इट्स लाइक see podcast is no different than a blog which is coming on Google or video which is coming on YouTube. It is no different. It is just an audio content which is coming on these kind of platforms like Apple Podcasts, Spotify or something. So you have to be like in the initial stage when nobody knows you, you have to promote yourself organically. When I say organically, there might be plenty of ways. आप अपने फ्रेंड्स को बताओ। See, I myself being digital Prateek, I have messaged my Gujarati friends that hey, I have launched a Gujarati podcast as well. Just listen and give me feedback. I'll show you 2 or 3 messages right over here. It's nothing like कि मैं digital Prateek हूँ तो मेरे को लोग सुनेंगे ये वो, because I used to do English content. For Gujarati, there is a complete, total different segment. So मैं आपको बताता हूँ मेरा message जो यहाँ पर है. Let's suppose if I go and I also tell that what I have written. Check this out. This is the message which I am sending in my WhatsApp group right now. See, even okay. I do that same thing. It's लोगों को क्या लगता है कि मैं डिजिटल प्रतीक हूँ ना, इसलिए मेरे लिए बोलना आसान है और मैं लोगों को भाषण देता हूँ, मैं एडवाइस देता हूँ कि हाँ आप WhatsApp में डालो, फ्रेंड्स को बताओ ये वो। लेकिन आप तो डिजिटल प्रतीक हो ना, तो आपको तो लोग सुन ही रहे होंगे, तो आपको तो मैसेज नहीं करना पड़ता है। भाई ऐसा नहीं होता है। Whether you have started totally different. Exactly. That was on English and it's in Gujarati. Exactly. 8 to 9 years of English content and then all of a sudden you are doing something in Gujarati. People don't care. All right. People don't have any clue that I am also doing now Gujarati. So I have to promote it. I have to send it to my friends, family members ko bheja. Jo fir main aaram se sochta hu ki kin lo mere contact list mein. Go to your phone. All right, inside your phone itself, whatever number of phone numbers you have, ek din pura baitho aur sare contacts ko scroll karo WhatsApp mein. Jo bhi lagta hai na, uska broadcast list bana ke sabko ek bar message shoot kar do. Usi mein se aapko initial 10-20 listeners to mil hi jayenge. All right, and that is like 10 to 20 listeners are way better than having zero listeners. Absolutely. So that is just one way I have showed you of promoting. 100%. So you have to hack around organic things. And when I say hack around organic things, you don't have to like insert 30 hashtags in your Instagram post and ye ne wo. No, no, no. Real work. Some real work where you will actually get real listeners. पता क्या हुआ? मैं आपने कल बोला ना गुरुवान सर का आपने वीडियो डाला था, तो मेरी किसी भी वीडियो में इतनी विजिबिलिटी नहीं आई जितनी उसमें आई. लाइक 1600 people already watched that video. पता नहीं क्या हुआ, कैसे हुआ, गुरुमान सर को लोग प्यार करते हैं. Exactly. People don't care who you are. समझ रहे हो? People cared who गुरुमान is. आज देखो, मैंने आपका पूरे प्रोफाइल में मेरे को एक भी कंटेंट पीस मालूम नहीं है. But what I remembered was गुरुमान वाला वीडियो. Correct. That is the thing. क्यों आपको लगता है कि जो बिगिनर्स होते हैं वो टैग करते रहते हैं हमको? I get tagged on posts like crazy. I never look into that. मैं ये जो सेक्शन है ना मेरे पेज में, ये जो टैग वाला सेक्शन है ना, वहां मैं कहीं पे कभी भी नहीं जाता हूँ. Because if I go into that, there would be random people only. Right? यहाँ पर मैं पागल हो जाऊंगा अगर मैं यहाँ पर देखूंगा तो. मतलब अगर मैं जाता हूं यहाँ पर, लेट सपोज एक एक खोलता हूं, तो 3 मिनट पहले ही मेरे को किसी ने टैग किया है. ये देखो, मतलब 3 मिनट पहले टैग किया है किसी ने. अब ये पोस्ट में मैं क्यों जाऊं? आई मीन
8 things to quit in 2020. अब वो बंदा मतलब वो खाली विजिबिलिटी लेने के, अब वो क्विट करने की बात कर रहा है, खुद के फॉलोअर्स देख लो क्या कर रहा है वो, मतलब इट्स टोटली इररिलेवेंट, यू नो. सो पीपल ऑलवेज यूज समबडी हु इज ऑलरेडी फेमस इन सर्टन थिंग्स जस्ट टू गेन मोर विजिबिलिटी लाइक अन हैक, व्हिच आई एम टोटली अगेंस्ट. इसलिए मैं बोलता हूँ कि प्लीज टैग मत करो. अब ये बंदे ने देखो कितने लोगों को टैग किया है, मैं खाली खाली टैप कर रहा हूँ ना, देखो पागलों की तरह लोगों को टैग किया है उसने. सो दिस यूज टू ऑल दीज काइंड ऑफ थिंग्स फॉर ऑर्गेनिक विजिबिलिटी यूज टू वर्क इन 2014-15 के जमाने में. अब ये सब नहीं चलता है. ओके, ऑलराइट. सो स्टॉप यूजिंग दोस काइंड ऑफ इररिलेवेंट टैग्स और हैशटैग्स, बिकॉज वी पीपल वी आर फकिंग बिजी. It's not to brag, but we are genuinely busy. तो हमको tag करके क्या मतलब होएगा? Yeah, you don't have time. एक-एक की post अगर देखेंगे तो पूरा दिन लग जाएगा, दिन पे ही जा रहा. Possible? Humanly possible ही नहीं. Can't possible. Humanly possible. Yeah. Let's go to the next question. Yeah. Why you have selected me for day second podcast roadmap challenge? Like. आपके लिए भी. नहीं मतलब मेरा क्वेश्चन ये है कि मतलब आप वीडियोस चेक करते हैं या आपकी टीम करती है? मैं स्क्रॉल विनर्स मैं सिलेक्ट करता हूँ. All right. Okay. तो जो देवांशी के साथ आपका डिस्कशन हुआ था उसमें आपने बोला था I deal with fitness clients as well. तो आप डील करते हैं क्या? डील यानी फिटनेस क्लाइंट्स यानी? हाँ मार्केटिंग. आई ये मार्केटिंग मार्केटिंग. ओके मार्केटिंग पार्ट. यप 360 डिग्री सॉल्यूशन जो होता है ना मार्केटिंग का वो डील करता हूँ. So I don't deal with the fitness or anything. Okay. अच्छा अगर मुझे ज्यादा चाहिए तो आपको आपको समझ में आया ना मतलब मैं क्या करता हूँ? मैं जो आप मैं करते हो ना हाँ वो जो आप करते हो वो मैं नहीं करता हूँ. मैं आपके जैसे बंदों को मार्केटिंग में हेल्प करता हूँ. हाँ मैं समझ गया. ओके हम ज्यादा क्लाइंट कैसे लाएं? हाउ टू गेट मोर क्लाइंट ऑर्गेनिकली? एक तो हम ज्यादा वैल्यू देने की कोशिश करें लोगों को. Best right. way or is to go into them? Instagram DMs. Best way is Instagram DMs. Just to visit our bonus section. हमारा जो challenge में bonus section है, जिसमें I am telling you how to approach people through a podcast script to invite people on guest, to invite people on your podcast as guest. वो जो section है ना, वो जो method है ना, same method. Try to bring more value and try to pitch your services with that same method. Go on your search box and search for people. All right. Search for people. Just search for weight loss. Let's suppose agar main abhi yahan par jata hoon aur main likhta hoon. Or let's suppose I get a great idea. Let's suppose people who might be following koi bhi yoga ka koi bhi you le lo. Let's suppose no, you are into pure strength training. किस तरह के क्लाइंट हैं आपके? वेट लॉस वेट गेन क्या है? मेरे पास अभी जो क्लाइंट है वो वेट गेन के लिए ही है. मतलब एक वेट लॉस के लिए एक वेट गेन के लिए. मतलब वो लीन गेनिंग चाहता है, अभी वो वेट लॉस करेगा. जो रीसेंट मेरे पास क्लाइंट आया है देन वो गेनिंग करेगा, फैट लॉस देन गेन. गॉट इट. सो लेट्स सपोज इफ आई एम गोइंग इनटू वेट गेन और वेट गेन में मैं हैशटैग्स ये देख रहा हूं, राइट? सो व्हेन आई एम सर्चिंग फॉर वेट गेन एंड आई एम क्लिकिंग ऑन टैग्स, I am just going into weight gain tips. ये जो यहाँ पर दिख रहा है weight gain tips. All right. When I go into weight gain tips, I am able to see all these posts. All right. Now from the top section, on the top section, when I'm going into the first ever top section, which was posted on 15th July 2019, and that is being posted by Rosh.mua. All right. Rashmi. So she is. Home remedies, she is into skin care, hair care, body weight, click to register for free consultation. All right. So she is into all these things. Now, assume that she is also into weight gain. So obviously weight manage, body weight likha hai to weight management ka bhi karti hogi. So if I go into now, what I'll do is I'll go into her followers. All right. And now okay. I'll go
I'll spend every single day. So she has 44,000 followers. उसमें से assume करो आप 10,000 followers को touch में लोगे, right? Assume that you have 10,000 leads in front of you, which you have to convert organically. What you would do is you'll click on followers and randomly, आज मैंने पकड़ा, jackpot लगाया और ये बंदे को पकड़ा. Let's suppose ये Maya, alright? She is Maya. Now she has a private account, okay. So you cannot message her. Try to search for someone who is having a public account. So let's suppose Anandi. Now or she is also having a private account. Try to search for somebody who is having a public account. Alright, there you go. ये कोई है, Resh Raj. He is having a public account. I'll go into message and I'll message them that hey, as you are following, I just went through your profile and I thought that you might be interested in weight loss. So I'm also a trainer and I would love to help you. And I would love to offer you a free consultation if you are interested. Let me know. Try to message 50 people a day. Try to message 50 people a day. Now, this kind of scripts and methods, people always used to tell. But this is something which I have told you new. Like you have to find out people who are already posting something related to health. All right. Right. Now, let's suppose if I go into weight gainers. All right. Weight gainers mein jata hoon main. And if I'm going, let's say, yeah, Guru Manji ka bhi ek post hai. Aur यहाँ पर गुरुमान में मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि गुरुमान को जो फॉलो करते हैं ना मोस्टली वो आप जैसे लोग होते हैं या जिनको ऑलरेडी वेट का ये हेल्थ का मालूम होता है. ऑलराइट, सो व्हाट आई विल डू इंस्टेड इज लेट्स से आई विल ट्राई टू सर्च फॉर दिस. सो शी इज मेगमा ड्वेल. ऑलराइट, एंड शी इज पोस्टिंग फिट एंड फूड टिप्स विद मेग. Now I go into her followers and then I can just search for anybody. Let's suppose if I search for this, Nikon. Click on message. All right. See, this would be tough. This would be time consuming. But just assume that if you do this consistently for next 30 days, you will be messaging approximately, and per day, if you are messaging 50 people, don't spam in 1 hour. All right. Don't copy and paste in just 1 hour. Spread it across 24 hours and then 50 messages a day, which becomes 1500 messages per month. And out of 1500 messages per month, what do you think? Kahin na kahin aapko 5 bande aise honge jo interest dikhayenge. Definitely honge. That's it. And now the conversion would totally depend upon two different things. One, वो लोग जो आप इंस्टाग्राम में उनको मैसेज कर रहे हो, सो दे विल कम टू योर प्रोफाइल टू सी योर प्रोफाइल. इफ योर प्रोफाइल सक्स, इफ योर कंटेंट इज नॉट वैल्यूएबल, दे वोंट ट्रस्ट यू. व्हाई? बिकॉज़ दे डोंट नो यू येट. ऑलराइट, करेक्ट, दैट्स इट. दैट्स व्हाई यू आर सेइंग अगेन एंड अगेन, ट्राई टू प्रोवाइड मोर एंड मोर वैल्यू टू द पीपल. मेरे दिमाग में 10,000 चीज होती है जो एक सर्कल में घूमती है, लेकिन सेंटर में एक ही चीज होती है, प्रोवाइड वैल्यूएबल कंटेंट. अगर वो नहीं करोगे तो ये सर्कल में जितनी भी चीजें घूम रही है ना, वो काम की नहीं आएगी. एब्सोल्युटली, जैसे मैं कनेक्ट हुआ आपसे, मैं आपको इतने सालों से जानता था, जस्ट बिकॉज एंड यू आर सेइंग दैट फ्यू मंथ्स बैक आई हैव जस्ट चेक्ड अ कमेंट. So you have you told that like you are coming with a plan with all those fitness buddies, like kuch aapka July mein plan aa raha hai, aapne bola tha aisa. I have taken this screenshot as well. Haan, wo postpone ho gaya hai thoda sa. So I was about to launch a different course which was just for fitness people, that is in pipeline, but thoda sa time lagega usko. To wo matlab kis type ka course hoga, kaise help that will come, that will come. All right, I'm earnestly waiting for that. Okay. मेरा next question है कि अगर हम किसी चीज की शुरुआत कर रहे हैं, हमको जॉब के लिए जाना चाहिए या उस काम में फुल टाइम आ जाना चाहिए? अब मेरे माइंड में थोड़ा सा एक चीज चल रही है, मैं फिटनेस में आगे अपना करियर बनाना चाहता हूँ, राइट? And I am doing this thing as well. I have already told you that application I am working where I am generating money.
मेरा जो पूरा इंटरेस्ट है, जिसको कहते हैं कि हाँ एक दिल से जिससे आवाज निकल रही है ना, वो फिटनेस है, कि उस इसमें मैं आगे जा करके अच्छा कर सकता हूँ. और डे बाई डे आई एम इम्प्रूविंग ऑन दैट, आई एम लर्निंग सो मैनी थिंग्स, आई एम रीडिंग बुक्स एज वेल. तो यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन है. अब मैं उसको अभी छोड़ नहीं सकता क्योंकि वहां से मुझे पैसा आ रहा है, राइट? और मुझे आगे जो करियर बनाना है, फुल फ्लेश करियर, वो फिटनेस में ही बनाना है. सो व्हाट यू विल से? ट्रीट योर कैश फ्लो मैकेनिज्म व्हिच यू आर हेटिंग राइट नाउ एज अ फुल टाइम जॉब, जो कि जरूरी है. क्यों? क्योंकि कैश फ्लो चाहिए. एंड ट्रीट योर फिटनेस थिंग व्हिच यू वांट एज अ लॉन्ग टर्म, एज योर हैप्पीनेस, एज योर साइड हसल राइट नाउ. सिंपल. वंस अगेन लेट मी रिफ्रेश. जो आपका अभी जो पैसे आ रहे हैं, वो जो प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर जो भी आप बता रहे हो, ठीक है, जो आपको कंटिन्यू फुल्ली नहीं करना है, ठीक है, आपका जो फिटनेस का करियर है उसको आपको आगे लेके जाना है फॉर एवर, लाइफ लॉन्ग, वेर यू थिंक दैट यू लव दैट, राइट? सो ये दो सिचुएशन हर एक की लाइफ में होती है. तो इसको मैंने कंपेयर किया है एक एम्प्लॉय के साथ. आपकी सिचुएशन एक एम्प्लॉय जैसी है. अभी एक एम्प्लॉय जिसको पैसे कहां से आ रहे हैं ज्यादा, एक मैकेनिज्म से, जॉब्स. एग्जैक्टली. So the thing which you are right now not willing to continue forever is something like a job for you. But you need that because it is giving you good cash flow. All right? Correct. And your fitness career is something like your side hustle which you love and you want to do it forever. So usko side hustle ki tarah build up karo. Thoda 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 thoda. Taki uski income itni grow ho jaye, 20-30 client aapke ho jaye, premium client ho jaye ek saal ke andar, taki aap isko chhod sako. All right. It's the same mechanism. एक स्टूडेंट की बात करेंगे तो उसका कॉलेज और पैशन के बीच में डोलता रहता है. एक एम्प्लॉय की बात करें तो वो जॉब और अपने चीज के लेके बीच में ऐसे डोला करता है. Alright? It's the same thing. We all humans are same. It's just that we have different priorities, but वो ऐसे ही चलता रहता है. उसको बैलेंस करना अपने हाथ में. वो बैलेंस कब कैसे करना है वो हमारे हाथ में. करेक्ट. ओके, माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज, कंसिस्टेंसी कैसे लाएं काम में ज्यादा? बहुत बार मेरे साथ, स्पेशली मैं अपनी बात क्या करूं, मैं सोचता हूं कि मैं ये चीज करूंगा, वो सोचते सोचते पूरा दिन चले जाता है. बाय डूइंग इट, रात को सोने, आई गिव यू द आंसर बिफोर यू मेंशनड योर फुल क्वेश्चन, बिकॉज़ आई गेट दिस क्वेश्चन सिंस पास्ट 2 इयर्स नाउ. That how to be consistent by doing it and not overthinking it. आपके question में ही आपका answer छुपा हुआ है. आप बोल रहे हो ना कि मैं कभी कभी बहुत सोचने लगता हूँ और सोचते सोचते time निकल जाता है. So instead of that सोचना, कुछ करना शुरू कर लो. I do more. You have to execute more. See, I'm not saying that you're not executing. You're already executing. You have to execute a little bit more. You just have to execute a little bit more and that's it. I mentioned in one of the videos or somewhere probably I discussed that with Sukamal for the bonus video one. I'll just summarize that right now for you. That jab hamari challenge delay hui thi, right? Our challenge got delayed. Now if I would have thought, अरे यार दाव हो गया, अभी क्या करूँगा मैं, ये वो लोगों के पास से पैसे ले लिए, क्या होएगा ये वो. But what I was instead not doing is, I was not thinking that much. I was like, "Theek hai yaar, it's okay. What's wrong in that? As a company or as a brand, things go wrong. So chill." And then what I did was, I tried, because it was my mistake, because, and I don't give a blame to technical glitches and all this. I took 100% responsibility. All right? Because my customer ko koi farak, ghanta bhi farak nahi padta hai ki mere ko kya dikkat aayi. ठीक है, सो इट्स द सेम केस. सो आई थॉट दैट लेट मी जस्ट, ये जो डिले हुआ है, इनकन्वीनियंस आया है, उसको ओवर पॉन्डर ना, ओवर थिंक ना करूं, और इंस्टेड लेट मी जस्ट एग्जीक्यूट 10x टाइम्स मोर एंड इंक्लूड समथिंग इन द चैलेंज, सो दैट पीपल विल गेट 10x टाइम्स मोर एक्सपीरियंस. एंड दैट्स वेयर, इंस्टेड ऑफ ओवर थिंकिंग, आई एग्जीक्यूटेड मोर एंड आई इंक्लूडेड डे नंबर 0 इंस्टेड ऑफ डे नंबर 1 to 7. I included day number 0. So you had paid for 7 days. I gave you 8 days. Now I am giving you all these bonus videos. Execute more.
और ये करते करते कंसिस्टेंसी आ जाएगी। जो होता है अच्छे के लिए होता है ना, हमारे लिए अच्छा हो गया। Exactly. That's what. See, at the end of the day, it would be happy situation. All right. दो parties के बीच में happiness की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं happy situation की बात कर रहा हूँ. When you execute more, things go in the right way. And even if that thing is not going in the right way, still execute more. Execution is the answer to your gaps. All right. जितना execute ज़्यादा कर लोगे, उतना ही ठीक होगा. तो कंसिस्टेंसी, एब्सोल्युटली इनकंसिस्टेंसी, यू हैव टू बी एग्जीक्यूटिंग एट अ माइक्रो लाइक सुपर स्पीड इन द स्मॉल स्टेजेस, दैट्स इट। और वो ग्रेजुअली कंसिस्टेंट हो जाएगा, आपका आदत पड़ जाएगी ना आपको, जो मैंने सबकॉन्शियस माइंड की बात की है डे जीरो पे, राइट? सो इन द डे जीरो व्हाट आई एम सेइंग, इफ यू वांट टू डू समथिंग व्हिच इज व्हाट इन योर केस बिकमिंग कंसिस्टेंट, सो इफ यू वांट टू बिकम कंसिस्टेंट, यू हैव टू रिपीटेडली गिव समथिंग टू योर माइंड and to your body and to your executions. So every single day kuch karte raho, karte raho, karte raho, karte raho, aur wo become consistent ho jayega, aadat pad jayegi aapki body. Lekin insaan ke sath aisa bhi hota hai na, they are getting multiple ideas, bahut sari cheeze mind mein chalte rehti hain, jaise that's okay, that's okay, ye to bhagwan ne humko aisa banaya. Do you know how many thoughts go in 1 second every single day in our mind? Every single day या कुछ thousands of lakhs of 60,000 जितने कुछ thoughts होते हैं, शायद वो एक एक second में होता है, एक minute में होता है, मेरे को याद नहीं इतना crisp, but इतने thoughts होते हैं हमारे दिमाग में. So any which ways we are not able to execute, तो क्यों हम चिंता कर रहे हैं उसकी? Like why are we worrying about that? Let's just figure that out. I'll just Google. Let's spend 1 minute over here. How many thoughts? See, I'm using Google. How many thoughts in 1 second? And yeah, if thoughts are restricted to 16 waking hours, अगर हम 24 में से 8 घंटे सो रहे हैं और हम 16 घंटे जाग रहे हैं, so 16 waking hours, the number would be 57,600. मैंने बोला ना 60,000. So एक दिन में, it was not 1 second. One day. In one day, you are getting 60,000 new ideas. Any which ways, we are not applying that. There is now, is there a shift in your perception? The way you are looking at multiple ideas, instantly within 2 minutes, I changed your perception. Now you would be thinking of not multiple ideas. Now you would be thinking, भैंचो 60,000 तो ऐसे ही जा रहे, उसमें से दो में ही अप्लाई कर रहा हूं दिन में, तो क्यों मैं कितना चिंता करूं, क्यों ओवर थिंक करूं. Now you will automatically become more productive and consistent over a period of time. It's all in the head. Correct. It's all how you see. Absolutely. My next question is related to fitness. Certification is important or not? I have seen that. I think your friend Nikhil, no. आपका कोई दोस्त है ना? हाँ, but certification मेरे लिए important नहीं है. Okay. अगर आपके हमारे पास enough knowledge है and we are giving value to the people, because I have seen that there are so many YouTubers, कुछ मेरे दोस्त भी हैं उनमें से, and they are growing really well. मैं आपको आंसर दे देता हूँ. My digital marketer friends, Saurav, Deepak, Kulwant Negi, Avi Arya, you take the name, they are my friends. I take lunch and dinner wherever I am in the city. ठीक है? वैसे friends हैं ये सब. Plus people like you, you guys see us as competitors. In digital marketing space, all right. All of those friends of mine are providing certificates inside their courses or challenges or whatever they are doing. I am not. That's it. Don't worry about what others are doing. See, when you provide. See, I get your point. Guruman ji ne bhi certificate nikala hai. Guruman ji ne bhi academy kholi. Theek hai? He is growing like crazy throughout India. He is providing certificates. I am not saying that certificates are not valuable or important. They do add value. All right, if you provide. But this is my personal opinion and my personal way of growing without certificates. Because I have built myself without a certificate.
being a 3 times dropout, I took that challenge that yes, I will do it. And I did it. And that's what I want my audience to do. My audience, mera ek hi message hai, that certificates ko maniye mat do, aisa main nahi bol raha. Certificates do matter. But they are not mandatory or they are not necessary for your growth. That's it. That's my point. All right. So I understand. Agar main dil se bolta hu, ye podcast challenge mein, if I start providing a certificate, I'm telling you my sales will grow 10x times more. But I don't want to do that. Because wo andar se, mere ko dil se ichha nahi hai. Right? My heart won't allow to do something like that. I can do plenty of things which can earn me more money than what I'm doing right now. But my heart doesn't say. Right? And I always do things which my heart says and which I'm confident and believe in. Nothing else. So isliye mere ko certificate ka ye mera dilemma hai, mera khud ka hai. So certificates are damn important, but they are not mandatory for your success. I have seen one of your video. You told me that like there are some digital marketeer who are selling their courses. My fellow marketeers who are selling their courses through webinar and all those things. But my like the way I am working, that is totally different. Main aisa nahin karta. So see, even I am not against. In 1 month, you will see a webinar funnel of Digital Pratik. You will see that. All right. Okay. You will definitely see that. The thing is, when you are 100% pure-hearted selling something in the thing which you believe in, you should definitely sell. मैंने वो जितने भी videos में बोला है कि against webinars and all those things, a lot of marketeers. I'll say this on record. This is being recorded. I will say this on record. I love what Avi Arya does. I love what Saurav Jain does. I love what Digital Deepak does. I love what Siddharth Rajshekar does. All right. All these guys are right now selling their own courses through webinars. I love them. And I love why? Because I know what they are selling. Right. They are not selling some shitty course like a newbie guy. They all have experiences and they know what they are selling. I personally have access to all those courses. मुझे मालूम है उनके कोर्सेज के अंदर क्या क्या है. Alright, so I'm not against people doing webinars and selling stuff. I'm against those people who have no fucking clue about what they are selling and still, because webinars work, they are also doing webinars and they are selling like crazy. I'm against those people. For an example, कल सुबह उठके तुम एक फिटनेस के बंदे हो and because you know that there is money in this, you start selling a digital marketing course through a webinar, I'll shit on you like crazy. You know, I mean, there are people out there right now who are selling podcast challenges and podcast courses and all those things where their podcast is not at all discoverable. मतलब क्यों? That's my point. So I'm not against webinars and all those things. I'm against a couple of people who sell shitty courses under the name of webinars and all those things. Before enrolling on Podcast Roadmap Challenge, thanks, one person messaged me. By the way, thanks for asking me this. I'll just chop this. My team will chop this out. And I'll definitely put this up on my Instagram and I'll tag all my friends right now. The names which I have mentioned over here. Okay. Yeah, I have that gurda. छाती होनी चाहिए ऐसा बोलने के लिए और ऐसा करने के लिए. सही बात. इसलिए मैं proud हूँ अपनी चीजों में. ठीक है. मैं जो बोलता हूँ वो करता हूँ. Anyways, please. आपका कोई friend था? आप भूल गए. Sorry to interrupt over there. आप कुछ बोल रहे थे. आपका friend था? Message किया कुछ? One of मेरा friend नहीं था. मतलब randomly I got a message. Insta DM related to podcast. So, मैं आपका पहले से देख चुका था. So, he said, I am providing you the live training as well, all those things. I said, Digital Pratik already providing the course and I know him personally, like I know him last one and a half year near to.
तो मतलब वहां पे थोड़ा सा आर्ग्यूमेंट सी होने लगी, फिर मैंने उनसे बात नहीं करी। उनके 7-8 thousand फॉलोअर हैं और मेरा एक फ्रेंड है, एक्चुअली आई ऑलरेडी एनरोल्ड फॉर राहुल भटनागर कम्युनिकेशन मास्टरी कोर्स, तो उन्होंने बोला कि डिजिटल प्रतीक से अच्छा कोर्स उनका है, आप वहां पे देख सकते हो। देन मैंने नहीं सुना, मैंने यहाँ पे एनरोल यही तो दिक्कत किया। है, यही तो दिक्कत है। मतलब लोगों को मालूम नहीं है कि क्या बोल रहे हैं। मतलब राहुल भटनागर कहाँ पॉडकास्ट का कोर्स बेच रहे हैं क्या? नहीं और किसी नहीं को मालूम मतलब भी है वो कि जो मेरा, राहुल राहुल भाई और मेरा क्या कनेक्शन है? लोगों को घंटा मालूम नहीं है। सौरभ और मेरा कनेक्शन क्या है? लोगों को मालूम ही नहीं है। गौरव मदन रोशनी दाल क्या कनेक्शन है? लोगों को मालूम ही नहीं है। हम लोग दिल्ली में थे तब से फ्रेंड्स है सब। तो मार्केटिंग या का यू, ये सब तो बाद में है। हाँ आपने कहा था कि यू ऑल आर वेरी गुड फ्रेंड एंड राहुल भाई आप उनके रिस्पेक्ट करते हैं, वो आपसे बड़े हैं, ऐसा मैंने देखा था एग्जैक्टली कहीं पे। हाँ। एनीवेज कट द क्रैप, लेट्स गेट बैक टू योर क्वेश्चन। मेरे सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं, थैंक यू सो मच फॉर गिविंग योर टाइम, या नो ये सारे वरीज मेरे ब्रो। क्वेश्चन थे। एंड होप होप दैट ब्रॉट वैल्यू एंड सी द रीजन व्हाई आई एम डूइंग दीस कंसल्टेशन कॉल्स एंड आई हैव इंक्लूडेड दिस बोनस एंड ट्रस्ट मी गाइस आई मीन संदीप ये लाइक अभी 55 मिनट हो गए ठीक है। आई एम प्रोवाइडिंग माय एंटायर 1 आवर एज अ बोनस एंड नॉट जस्ट टू यू। आई एम ट्राइंग टू जस्ट डू दैट एज मच एज पॉसिबल फॉर पीपल ऑन एवरी सिंगल डे बेसिस फॉर बोनस सेक्शन। सो जस्ट इमेजिन अगर मेरे को है ना किसी को भी लाइक ऐसे ही मतलब गिमिक करके या हैक करके किसी को बाटली में डालने का होता ना बॉस, मैं ये सब करता ही नहीं। मैं खाली सेल करता रहता। या यू हैव सो एंड मेनी वेज दैट्स यू कैन अर्न लैक्स ऑफ क्रोर्स ऑफ रुपीज बट यू आर नॉट डूइंग दैट, दैट्स वाई एंड दैट्स वेयर द वी ऑल हैप्पीनेस आर लविंग इज। यू। एंड थैंक यू सो मच फॉर दैट एंड थैंक यू सो दैट ऑल मैटर्स टू मी। ऑलराइट, जो मैं हमेशा बोलता हूँ ना कि गैरी वी को मैं पी गया हूँ, घुल मिल के पी गया हूँ। इट्स लाइक आई हैव बिकम सेल्फ अवेयर दैट आई नो दैट हाउ मच मनी आई वॉन्ट, हाउ मच मनी आई वॉन्ट आफ्टर 5 ईयर्स, मेरे रिक्वायरमेंट्स क्या है। आई एम नॉट दैट फैंसी। आई इन्वेस्ट अ लॉट इन माई बिजनेसेस। आई इन्वेस्ट अ लॉट इन गिविंग यू गाइज एन एक्सपीरियंस विच इज लाइक द बेस्ट एक्सपीरियंस, बट आई डोंट इन्वेस्ट यू इन नो फैंसी थिंग्स। आई फ्यू डेज बैक आई वॉज थिंकिंग यार प्रतीक भाई ने कितनी सारी चीजों में इन्वेस्ट किया, अभी उन्होंने आईपैड लिया, पूरा सेटअप बनाया, 4-5 lakh rupees तो उन्होंने यही लगा दिया। आई वॉज जस्ट थिंकिंग दैट। या एग्जैक्टली एंड जस्ट इमेजिन टू बी ऑनेस्ट राइट नाउ एज वी आर रिकॉर्डिंग दिस वी ओनली हैव 350 कुछ चैलेंजर्स है। ऑलराइट, और खाली गिन के देखो। मतलब तुम, मैं इतना ट्रांसपेरेंट हूं ना, आई जेन्युइनली वांट टू हेल्प पीपल बट एट टाइम्स आई हैव टू चार्ज पीपल। जस्ट इमेजिन 350 इनटू एवरेज प्राइस। मैंने 499 में बेचा था, 999 में बेचा है, 1499 में बेचा है, बट एवरेज प्राइस 999 है। इनटू 999 आप करोगे कितने रुपए होते हैं? 3.5 लाख रुपए होते हैं। क्या मतलब? मतलब I have already calculated that एग्जैक्टली previously. मतलब उससे ज्यादा तो मैं इन्वेस्ट करके बैठा हूँ। एंड आई अंडरस्टैंड नाउ अ लॉट ऑफ पीपल माइट बी थिंकिंग दैट दिस इज लाइक फॉर एवर, यू विल बी सेलिंग दिस एंड ऑल दोस थिंग्स, बट उतना टाइम भी तो होता है। लाइक टुडे ओनली इनसाइड द चैलेंज यू विल सी वन मोर वीडियो इंक्लूडेड ऑन डे नंबर 5। ऑलराइट, क्योंकि डे नंबर 5 में मैं मिड रोल एडिटिंग कैसे करते हैं वो डालना भूल गया था। तो बिफोर योर कॉल एंड बिफोर अ मीटिंग आई रिकॉर्डेड दैट वीडियो। वो आज एडिट होगा, वो टीम अपलोड करेगी, तो कल तक आपको अवेलेबल हो जाएगा। सो इट्स अ कॉन्स्टेंट प्रोसेस ऑफ वर्क एंड लाइक एनीवेज। डे नंबर 4 पे एक वीडियो है जिसमें आपने बताया कि उसमें किसी के साथ लाइव इंटरेक्शन होगा, दैट वीडियो इज नॉट वर्किंग। हाँ वो तो अभी तक नहीं आया बिकॉज ऑफ कोविड। वो एक बंदे और बंदी के साथ मेरे को करने का है बट बिकॉज ऑफ कोविड वी वोंट बी मीटिंग। सो शायद फ्यूचर में आएगा बट या अब वन स्टोरी आई वांट टू शेयर, फिर हम फिनिश करेंगे कॉल। क्या हुआ था, 2015 की बात है। आई वाज इन रिलेशनशिप विद अ गर्ल एंड हमारा रिलेशन 4 साल चला। उसके बाद क्या हुआ, जस्ट पैसे को लेकर के हमारा रिलेशन ब्रेक हो गया। व्हाट शी वाज सेइंग कि यार तू तो 20,000 रुपए कमाता है, दैट टाइम आई वाज वर्किंग विद कॉल सेंटर, तू 20,000 रुपए कमाता है, मैं अपनी फैमिली में कैसे बात रखूंगी। और उसकी बात भी वहां पे बिल्कुल सही थी, उसके पेरेंट्स गवर्नमेंट जॉब में थे एंड दे आर गेटिंग इनफ मनी। तो मैंने कहा यार अगर अभी हमारी मेरी कंडीशन अभी ऐसी है तो आगे जाकर के कंडीशन ऐसी नहीं होगी, अगर मैं काम करूंगा मेहनत करूंगा तो कंडीशन मेरी अच्छी हो सकती है।
शी वॉन्ट्स लाइक कि मैं गवर्नमेंट सेक्टर की तैयारी करूं, बट आई वॉज नॉट इंटरेस्टेड बिकॉज आई वॉज डूइंग डायरेक्ट सेलिंग सिंस 2015. अभी भी जिस कॉन्सेप्ट पे काम कर रहा हूँ वो एक तरीके से डायरेक्ट सेलिंग का ही कॉन्सेप्ट है, एंड आई एम गेटिंग ठीक ठाक काइंड ऑफ मनी वहां से भी. तो जब मेरा ब्रेकअप हुआ उसके बाद बहुत ज्यादा टेंशन, डिप्रेशन एंड ऑल दोस थिंग्स. उसके बाद मेरे को, मैंने खुद को मोटिवेट किया, एक ही चीज माइंड में आई कि यार वो मुझे पैसे के लिए छोड़ के गई ना, एटलीस्ट इतना पैसा कमाना है कि उसको रियलाइज करवाना है एक दिन जरूर. उससे अगले से अगले साल 2019 आई हैव अर्न 14 लाख रुपीज एंड द जर्नी इज स्टिल गोइंग. नियर टू 1 लाख मैं एवरी मंथ बनाता हूँ उस एप्लीकेशन से, लाइक 70-80,000 मंथली आई एम जनरेटिंग, और भी यूट्यूब से थोड़ा बहुत सारा मिला करके आई एम जनरेटिंग 1 लाख रुपीज. तो वो मेरा मोटिवेशन का सोर्स है एक. एंड आई ऑल्सो वॉन्ट टू गिव अ लग्जरी लाइफ टू माई मदर एंड फादर, और उनसे बड़ा कोई भी नहीं है. मैंने एक चीज सीखी अपनी जिंदगी, मम्मी पापा है, होता है, वो ही होता है. देखो बेटा क्या होता है मालूम है संदीप, आज मैं सी आई कैन डू प्लेंटी ऑफ अदर थिंग्स बट आई स्टे विद माई पेरेंट्स एंड देयर इज नोबडी, ठीक है, सो आई हैव टू टेक केयर ऑफ देम. Now I have started taking a little bit off on Sundays as well because I try to invest my half day of Sunday with my parents and then I take them for long drive. Ye wo ghumata hu, khate hai, peete hai. I just keep my mobile phones away. So har ek phase mein aap hote ho aur aap jaise jaise bade hote ho na, your age. So while I was 26, I was fully into my career. Fully. Okay. Like whatever I am today right now, it happened after 26. Right? 26, 27, 28, 29, 30, 31. So, all aap right. jo bhi abhi karoge na, you will get exponential growth once you reach 30. Aur tab aapki lifestyle bhi thodi alag ho jayegi. You might be in a relationship right now, but then you might get married, you might have kids, ye wo. So, you come into different phases and that's what you have to understand. Because you have shared, I'm sharing this, that your work-life balance will keep on changing, your finances will change, your responsibilities will change, and it will keep on moving. All you have to do is just execute based on the situations which you have in the now. All right? In the now. That's it. Thank you so very much that you have taken out your time. God bless you. Thank you so much, God bless. All right? God bless you, sir. Thank you. Chalo. Take care. Bye-bye. Take care. Bye. Bye-bye.